नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल आयुर्वेदिक औषधालय में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज मैं एक ऐसे काढ़े के बारे में बताने जा रहा हूँ जो कि कितनी भी पुरानी खांसी हो उसको जड़ से ख़त्म कर देगा। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे एक ऐसे पौधे के बारे में जो कि खांसी में बहुत ही लाभदायक है। दोस्तों, इस पौधे का नाम है अड़ुलसा। दोस्तों, यह पौधा पहाड़ी एरियो में पाया जाता है और इसकी पत्तियां आम के पत्तों जैसी होती हैं। तो दोस्तों, इस पौधे की हम अपने को 2 से 3 पत्तियां लेनी है और 2-3 जड़ लेनी है। जैसे कि आपको ये इसकी जड़ दिख रही होगी, ये 2 पत्तियां दिख रही हैं, और 1 चम्मच हल्दी, आधा चम्मच नमक और 1 लौंग लेनी है। लेकिन दोस्तों, लौंग लेने से पहले ध्यान रहे आपको कि लौंग का अगले वाला हिस्सा अलग कर देना है। और दोस्तों, थोड़ी सी अदरक लेनी है, जैसे कि बस इतनी सी। और दोस्तों, 3 से 4 पत्ते तुलसा जी के लेने हैं। तो दोस्तों, इन सब चीज़ों को मिला के और मिक्सी में थोड़ा ग्राइंड करके और अपने को 500 ml पानी के अंदर डालनी है। 500 ml पानी के अंदर डाल के और गैस के ऊपर रख देना है। तो दोस्तों, ये पानी उबलने के बाद में कम से कम 50 ml रह जाए तब इसको गैस से हटा लें, और ये हल्का गर्म रह जाए तब इसको पी के सो जाएं। दोस्तों, ये प्रक्रिया करीबन 3 से 4 दिन करते रहोगे तो आपकी खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों, हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक व सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।